हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी लोग। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे क्लियर स्पीकर के बारे में। तो अगर आपके डिवाइस से साउंड नहीं आता है, आपका एयर स्पीकर या फिर आपका जो मेन स्पीकर है जिससे आप जो है सॉन्ग वगैरह प्ले करते हो, उससे आपका जो साउंड है वो थोड़ा कम आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो इसका कोई सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम नहीं होता है, ये हार्डवेयर का प्रॉब्लम होता है। तो आप जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखते रहो। चलो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैक्सिमम आप डिवाइस का आपने देखा होगा कि यहाँ पर जब फर्स्ट टाइम आप डिवाइस को बाई करते हो तो उस टाइम पे आपका फ़ोन जो है काफ़ी अच्छी तरीके से साउंड देता है, एयर स्पीकर हो या फिर चाहे आपका मेन स्पीकर हो। तो उस टाइम पे जो आपका स्पीकर से साउंड है वह काफ़ी अच्छी तरीके से आपको देखने को मिलता है, काफ़ी क्लियर, लाउड और काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम के साथ देखने को मिलता है और काफ़ी क्लियर आता है। और डिवाइस यूज़ करते करते भाई आपका जो एयर स्पीकर और मेन स्पीकर से जो है साउंड लो हो जाता है, धीरे धीरे आपका साउंड लो हो जाता है। कई कई स्पीकर्स का जो है कई कई ऐसे डिवाइसेस होते हैं जिनके जो स्पीकर्स है वो बिल्कुल ही बंद हो जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप जो है अपना एयर स्पीकर और मेन स्पीकर का जो है क्लियर आप सही से कर लेना। यहाँ पर आप लोग सही से इसको क्लीन कर लेना। तो अगर आप ब्रश वगैरह आपके पास जो ब्रश वगैरह जरूर से होगा तो उसको आप लोग इस्तेमाल करके इसको क्लीन कर लेना, एयर स्पीकर और मेन स्पीकर को। घर में आप जो ब्रश वगैरह जरूर कोई ऐसा फालतू सा ब्रश आपके पास होगा तो वहाँ पर इसको आप जो है क्लीन कर लेना, सही से साफ कर लेना। तो इसको करने के बाद जो है डेफिनेटली आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्लियर से थोड़ा बहुत आपको जो है वॉल्यूम बढ़ जाएगा। और मैं आपको रिकमेंड ये करूँगा कोई भी आप जो एप्लीकेशन को यूज़ मत करना साउंड को इंक्रीज़ करने के लिए, उससे आपका स्पीकर और भी ज़्यादा डैमेज होता है। क्योंकि जो मैक्सिमम वॉल्यूम है वो आपको जो है कंपनी के द्वारा सेट करके दिए जाते हैं, और अगर आप उससे भी ज़्यादा बढ़ाते हो तो उससे आपका स्पीकर काफ़ी ज़्यादा डैमेज हो जाता है। तो उसको आप लोग जो है बिल्कुल भी अवॉइड करना, और उसको बिल्कुल भी आप लोग छेड़ना मत। कोई भी एप्लीकेशन वगैरह डाउनलोड करके जो कि प्ले स्टोर में आपको देखने को मिलता है तो उसको आप लोग इस्तेमाल मत करना, आपको क्लियर स्पीकर कर देना। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपके स्पीकर के अंदर काफ़ी ज़्यादा अंदर में कचरा फंस गया होगा, तो उस केस में भाई आपको जो है फ़ोन को खुलवा के उसके अंदर से आपको इस कचरा वगैरह को क्लीन करवाना होगा। तो वहाँ पर आप लोग इस खुलवा के किसी भी शॉप वगैरह में जाके खुलवा के इसको जो आप क्लीन करवा लेना, और उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। काफ़ी लोग कमेंट करेंगे भाई यहाँ पर मेरे स्पीकर से साउंड ही नहीं आता। तो ऐसा हो सकता है कि आपके अंदर हार्डवेयर के अंदर कुछ तार वगैरह जो है छूट गया होगा। तो इस चीज़ को भी आप जो है जाके सर्विस सेंटर या फिर शॉप में जाके इसको आप लोग ठीक करवा सकते हो। तो यही था टिप्स, कोई ऐसा टिप्स नहीं है, सॉफ्टवेयर के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होता स्पीकर को लेकर। तो यही था वीडियो गाइस, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।